पीयूष जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। हमने इस शायरी को बड़े ही प्यार से खास आपके लिए बनाया है। उम्मीद करता हूँ कि आप शायरी को पूरा सुनेंगे। तो चलिए फिर शायरी को शुरू करते हैं। हमारी चाहत है तुझे अपना बनाने की, हमारी चाहत है तुझे अपना बनाने की। हमने तो ज़रूरत की है तुझसे दिल लगाने की, हमने तो ज़रूरत की है तुझसे दिल लगाने की। अब तू हमें चाहे या ना चाहे, अब तू हमें चाहे या ना चाहे, लेकिन हमारी तो हसरत है तुझ पर मर मिट जाने की, लेकिन हमारी तो हसरत है तुझ पर मर मिट जाने की।